सतनाम तन वाहे गुरु साहिब जियो हम मैल तुम उजल करते हम निर्गुण तुम दाता हम मूर्ख तुम चतुर सियाने तू सर्व कला का ज्ञाता माधव हम ऐसे तू ऐसा हम पापी तुम पाप खंडन निहिको ठाकुर देशा माधो हम ऐसे तू ऐसा हम पापी तुम पाप खंडन हम पापी तुम पाप खंडन निहिको ठाकुर देशा दंडौत बंदन अनिक बार सर्व कला समरथ डोलन ते राखो हो प्रभु नानक देह कर हथ डोलन ते राखो हो प्रभु नानक देह कर हथ परम सम्मान योग जुगो जुग अटल साहिब श्री गुरु ग्रंथ साहिब सचे पातशाह महाराज जी दी पावन पवित्र हजूरी अंदर संध्या वेले दे इस गुरमत दीवान दी आप जी हाजरी पर रहे हो सतगुरां जी दे इस दरबार दे हजूरी कीर्तनिए भाई जगमोहन सिंह जी भगत और भगत वछल परमात्मा दा आपसी की संबंध है भगत परमेश्वर दे सहारे ते भरोसे ते जींदा है संसारी बंदा अपनी ताकत अपनी सल्तनत और अपनी बाहां दे बल नाल उसनू खत्म करना चाहुंदा है परमेश्वर भगत वछल है
ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਗਤ ਦੀ ਰਖਵਾਲੀ ਆਪ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭਗਤ ਕਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸ਼ਬਦ ਸਰਵਣ ਕਰਾਇਆ, ਆਹੇ ਮੇਰੇ ਠਾਕੁਰ ਤੁਮਰਾ ਜੋਰ, ਹੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਹੀ ਸਹਾਰਾ, ਤੇਰੀ ਹੀ ਤਾਕਤ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਨੇ ਸਰਵਣ ਕੀਤਾ, ਆਪ ਸੰਗਤ ਦੀ ਅਸੀਸ ਨਾਲ ਔਰ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਵੀਰਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਇਹ ਚਾਰ ਰੋਜ਼ਾ ਜੋ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨੇ, ਗੁਰਮਤਿ ਸਮਾਗਮ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਦੀਵਾਨ ਵਿੱਚ ਆਪ ਜੀ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਲਈ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਕਾਫੀ ਲੰਬੇਰਾ ਸਮਾਂ ਵੱਖ ਵੱਖ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਚਨਾ ਬਾਣੀਆਂ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ 38ਵੀਂ ਪੌੜੀ ਦੀ ਕਥਾ ਆਪਾਂ ਤਕਰੀਬਨ ਹਫ਼ਤੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਸਮਾਂ ਲਾ ਕੇ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧਿਰ ਸੁਨਿਆ, 37ਵੀਂ ਪੌੜੀ 'ਤੇ 5 ਖੰਡਾਂ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। 38ਵੀਂ ਪੌੜੀ ਵਿੱਚ ਜੋ ਪਹਿਲੀ ਤੁਕ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਉਸ ਸਚਿਆਰ ਪਦ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਰੀ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਇਹ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਪਹਿਲੀਆਂ 4 ਪੌੜੀਆਂ ਦਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਪ੍ਰਕਰਨ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਤੁਕ ਦੀ ਵਿਆਖਿਆ ਨੇ 4 ਪੌੜੀਆਂ। ਕਿਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ, ਕਿਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ। ਇਸ ਨੂੰ ਆਪਾਂ 4 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਐਤਵਾਰ ਸਮੇਤ ਵਿਚਾਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰਾਂਗੇ। ਆਪ ਜਿਤਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਪਸਥਿਤ ਹੋ, ਆਪ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਬੰਦਗੀ ਸਿਮਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਰੂਹਾਂ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਧੁਰ ਅੰਦਰ ਤੋਂ ਅਸੀਸ ਬਖਸ਼ਿਓ ਤਾਂ ਜੋ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿਫਤ ਤੋਂ ਸਲਾਹ ਆਪਾਂ 4 ਦਿਨ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ੀ ਫਤਿਹ ਸਵੀਕਾਰ ਕਰੋ, ਅਦਬ ਸਹਿਤ ਉਚਾਰਨ ਕਰੋ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਸਿਫਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਾਣੀ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਸ਼ਬਦ ਦੀ ਸਿਫਤ ਵਿੱਚ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਨਾਮ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਸਿਫਤ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਸਤ ਸੰਗਤ ਦੀ ਸਿਫਤ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਹੈ, ਗੁਰਮੁਖ ਸਾਧ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਤਤ ਬੇਤੇ ਮਹਾਂਪੁਰਖਾਂ ਦੇ ਜੀਵਨ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਰਨੀ ਕਮਾਣੀ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਹੈ। ਉੱਥੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਦੀ ਸਿਫਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਾਣੀ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਣੀ 'ਚ ਇੱਕ ਬਚਨ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਤਿਗੁਰੂ ਵਾਰ ਵਾਰ ਸਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਮਾਂ ਭਾਵੇਂ ਜਿਤਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਬੀਤ ਜਾਏ, ਬਾਹਰ ਮੁਖੀ ਜਿਤਨੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਿਮਾਗੀ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਇਨਸਾਨ ਖੋਜ ਕਰ ਲੈ, ਪਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਤੇਰੇ ਧੁਰ ਅੰਦਰ ਵਿੱਚ ਟਿਕ ਜਾਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਰਸਨਾ ਤੋਂ ਉਚਾਰਨ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਇਹ ਤ੍ਰੈ ਕਾਲ ਹੀ ਸੱਤ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸੱਤ ਸੀ, ਅੱਜ ਵੀ ਸੱਚ ਹੈ, ਤੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਇਹ ਤਿੰਨਾਂ ਕਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੱਚ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਨੇ ਬਚਨ ਕੀਤਾ, ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਸੱਤ ਸੱਤ ਕਰ ਜਾਣੋ ਗੁਰਸਿੱਖੋ। ਹੇ ਗੁਰਸਿੱਖੋ, ਇਹ ਸ਼ਬਦ ਵਰਤਿਆ, ਸੱਤ ਕਰਕੇ ਜਾਣੋ। ਸਤਿਗੁਰ ਕੀ ਬਾਣੀ ਸੱਤ ਸੱਤ ਕਰ ਜਾਣੋ ਗੁਰਸਿੱਖੋ, ਹਰ ਕਰਤਾ ਆਪ ਮੂੰਹੋਂ ਕਢਾਏ।
करता पुरख वाहिगुरु आप उस बाणी नूं मुख तो कढ़ा रहा है। हजूर बोल रहे ने, हुण इहदा मतलब आ दो तुकां ने, दो शब्दां ने साडी हर विचार नूं फूक के राह कर दिता, जिहड़ी कई वारी आधुनिक युग दीआं ढुचरां विचों पैदा हुंदी है कि सतगुर की बाणी सत सत कर जानो गुर सिखो। दूसरा, असीं हजूर दी अमृत बाणी जदों पढ़ने हां, आप नूं पता है बेअंत शब्द बाणी दी सिफत विच ने। धुर की बाणी आई तिन सगली चिंत मिटाई, जां आप पढ़ने हां इह बाणी जो जीओ जाणे तिस अंतर रवै हरनामा। फिर बेनती है, फिर इस बाणी नूं जे कोई सुनेगा, जे कोई गुरबाणी दा कीर्तन करेगा, गाएगा, सुनन और गाण तो बाद जिहड़ा निजी जीवन विच उहनूं कमा लेगा उहनूं की मिलेगा। उंज भाई साहब जी ने कहा, तैसे गुरबाणी बिखे सकल पदार्थ है, जोई जोई खोजै सोई सोई निप जावे। पर सतगुरां ने शब्द इक वरत्या हजूर दी बाणी दा, भगत भंडार गुरबाणी लाल। उथे भगत भंडार, भगती दा भंडारा, भगत दे तत्ते नूं सियारी है, भगती दा भंडारा, गुरबाणी भगती दा भंडारा है। ते महाराज कहिंदे ने भगत भंडार गुरबाणी लाल, प्रभु दी भगती दा भंडारा गुरबाणी कीमती लाल है। अगला बचन जी, गावत सुनत कमावत, ये तीन शब्द वरते हैं। जेडे सतगुरु की बाणी नू गाणगे, जे गा नहीं सकते, जेडे गांदे होए नू अपने कन्ना नल सुनगे, गाना फिर सुनना। ते उस तो बाद हजूर ने एक होर बख्शिश कीती, उस गाए सुने नू अपनी जिंदगी विच कमाना शुरू कर देंगे, क्योंकि कमाना खुद है इंसान ने, हर ख्याल नल कमाना है। भगत भंडार गुरबाणी लाल, गावत सुनत कमावत। अगे महाराज शब्द वरदिया निहाल। निहाल शब्द फारसी दा है जी। इहदा अर्थ है कि जिंदगी विच हर पक तो मुकम्मल तौर ते संतुष्ट हो जाना। फिर बेनती, निहाल शब्द जिहड़ा असीं पढ़ने, मैं कल भी सैक्रामेंट तो एक बेनती कीती कि निहाल बड़ी उच्ची अवस्था है। इसे करके साडी तवारी कहिंदी है कि जदों सतगुरु किसे ते अत दे त्रुटदे ने, ते नाल शब्द कहिंदे सन सिखा निहाल निहाल निहाल। हुण अगो तुसी देखो गुरु रामदास जी दा एक बचन है, अंतर कपट चुकावो मेरे गुर सिखो। वाहिगुरु इहदा मतलब उदो भी मन दे अंदर कपट सी, इह शब्द सतगुरां ने वरते, क्योंकि असीं समझने शायद उदो औगन नहीं सन। याद रखो जे जुग जुग भगत उपाया है ते नाल दुष्ट भी जुग जुग तुरिया हुंदा है, जे बाहर मुखी भगत जुग जुग है दुष्ट भी जुग जुग है, अंदर दी अवस्था भी एवे, अंदर भी भगती जुग जुग दी है ते अंदर वासना दुष्ट भी जुग जुग दी है, इह कट्ठी तुरे हुंदे। हजूर ने उत्थे शब्द वरत्या, अंतर कपट चुकावो मेरे गुर सिखो, निकपट कमावो हर की हर काल। फिर महाराज कहते निहाल निहाल निहाल, तुसी निहाल हो जाओगे, संतुष्ट हो जाओगे। इसे नु जपजी साहब दी सचियार पद दी कमाई ही निहालता ते है, जिनको नदर करम तिनकार, नानक नदरी नदर निखार। निहाल दर्त मैं फिर बेनती करांगा मुकम्मल तौर ते संतुष्ट हो जाना। हां एक भी है, ये निहाल दे अर्थ बाणी च निहार भी आए ने, उहदा अर्थ हुंदा वेखना निहारना। पर इत्थे जिहड़ा शब्द निहाल है इहदा मतलब है मुकम्मल तौर ते संतुष्ट। इसे करके सतगुरां ने जयकारे विच भी निहालता बख्शी है, बोले सो निहाल। पर नाल क्या की बोले, क्योंकि वह बोले दे अर्थ अगली तुक च ने। इत्थे सिर्फ इन्ना जिहड़ा बोलेगा वह निहाल होवेगा, पर सवाल है की बोले। महाराज कहते सत श्री अकाल, जिन्हें सदीव रहना है। श्री का अर्थ श्रोमणी, सब तो श्रेष्ठ। अकाल का अर्थ है जिदे उत्ते समा कदी प्रभाव नहीं पाता। इस करके मैं आप नू बेनती करनी है
हजूर दा आगमन पुरब आया जदों 550 साल मैं वक् वक् थावां ते पता नहीं पाठ कर दिया ये चार पौड़ियां दा इको ही प्रकरण बख्शिश होया। उंज श्रीमान भाई वीर सिंह दा मैं टीका शुरू किया उहदे विच सारा ये दस्या ते ये भी आप नूं पता है कि सब तो वध जिहड़े टीके किसे बाणी दे होए ते जपजी साहिब दे होए आ सैकड़ियां दी गिनती च टीके होए। इस संबंधी अनमत वाले वीरां ने भी किते, मुसलमान वीरां ने किते, सनातनी वीरां ने किते, उदासियां ने, निर्मलियां ने, निहंग सिंघां ने, सिंह सभा दे प्रभाव थले पैदा होए विद्वानां ने किते, पर एक जपजी साहिब दा टीका दूजे दे अर्थां नाल मेल नहीं खा रहा। ये भी खूबसूरती है जी, जे कि जे असीं अर्थ च बन दईए ठीक है, असीं व्याकरण नाल अर्थ बन देंगे पर अर्थ बनन नाल जिंदगी नहीं कमाई जानी जिन्नी देर तक शब्द विच सुरत खुबदी नहीं। असल अर्थ उदो हुंदा है। इस जपजी साहिब दी बाणी दे जिन्ने क टीके दास नूं मिले वाचन दा यतन कीता पंजाबी विच, ते मैनूं एक गल गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज जी दा पुरब निकलिया है। सतगुरु आप जपजी साहिब दी कथा कीती गुरु हरगोबिंद साहिब ने, अनेकां गुरसिख होए जिहड़े कई कई जपजी साहिब दे पाठ करदे सन, शहीदां ने जपजी साहिब दे पाठ कीते। मैं तां कई वारी कहिंदा बाबा बुढ़ा साहिब दा चलाणा वेखो जपजी साहिब दा पाठ कर रहे, भाई गुरदास साहिब जी दा चलाणा देखो जपजी साहिब दा पाठ कर रहे, भाई मती दास जी दे टुकड़े हो रहे जपजी साहिब दा पाठ कर रहे। दा मतलब इन्हां अखरां नूं केवल ज्ञान वाले शब्द ना समझिए, इस जपची विच बाबा जी आप वरतदे आ, जप विच आप वरदे। इवन के गुरु तेग बहादुर, उस दिन मैं कहा पिछे जदों आप जी ने बुलाया, गुरु तेग बहादुर साहब जी ने भी खुई तो इशनान करके शहीद होने तो पहला जपजी साहब जी का पाठ किया। सतगुरु गुरु ग्रंथ साहब जी की बाणी च सोजवान जेडे विद्वान पुरख ने कहिंदे आ कि उंज गुरु ग्रंथ साहब च एक दी ही गल कीती गई है, भावें ओंकार में शब्द नहीं अज वरत्या। डॉक्टर नेकी साहब बहुत स्याणे विद्वान सन जी, मैं तां थोड़े जे विद्वानां दा जिक्र कर देना कि किते किसे दे अंदर भावना वालियां नूं पढ़न लई जगियासा होवे उह जरूर पढ़े। उहनां दी इक पुस्तक है अनपौ प्रकाश, इह पटियाला यूनिवर्सिटी ने छापी है। उहनां दी गल मैनूं बड़ी उहनां दी नवेकली लगी, उह कहिंदे शब्द ब्रह्म दी गल भारत करदा है, शब्द ब्रह्म कि ब्रह्म दा अर्थ परमात्मा, कि शब्द की परमात्मा कह, परमात्मा ही शब्द कह, शब्द ब्रह्म दी। पर उन्होंने एक नवी गल की, कहिंदा अज तक किसी ने अंक ब्रह्म नहीं किया, शब्द ब्रह्म है। फिर बेनती जिवें उत्पत परलो शब्दे होवे, शब्दे ही सब उपत होवे, शब्द ब्रह्म है, पर कदी किसी ने अंक ब्रह्म किया नहीं किया। वह कहिंदे ने ओंकार तो पहला हजूर ने एक अंक दा पा के इस गल नूं होर नखेड़ के रख दिता कि शब्द ब्रह्म है पर अंक ब्रह्म है। अंक ब्रह्म दा अर्थ केवल एक है, उस वर्गा होर दूजा कोई नहीं। इसे करके मैं कहना एक दी गल ओंकार है। फिर सुनियो ओंकार, आपां कहांगे भी ओंकार शब्द तां पहला, पर पहला एक है। एक कौन है? ओंकार है। गल एक तो शुरू हुंदी है, उस अदुत्ती एक दा जिहड़ा शब्द है ओंकार है, वह एक ओंकार है। उसके कुछ गुण, मुकम्मल गुण नहीं, कुछ गुण, क्योंकि हजूर आप अपनी रसना तो बचन करदे आ कि मुकम्मल गुण अज तक कोई भी बयान नहीं कर सकिया। मेरे साहिबा कौन जाने गुण तेरे, किसे ताकत है भी तेरी कीमत ना पवे, हौ केवड़ आखा नाउ। पर नाल ये भी कह दिता जिहड़ा कह रहा है उहनू तर्क करके निंदो ना, क्योंकि एक दिन गुण कहिंदियां कहिंदियां गुणी निदान दे विच उहने समा जाणा है। सुन वड्डा आखा सब कोहे, केवड़ वड्डा डीठा होए, कीमत पाए ना कहा जाए। ते महाराज जे क्या ही नहीं जा सकदा, कीमत नहीं पै सकदी, फिर क्यों सारी दुनिया परमात्मा नूं कूक रही है? महाराज कहने कहन दा एक लाभ यह है, कहने वाले तेरे
रह समाए कहण वाले एक दिन कहिंदे कहिंदे तेरे विच समा जाणगे। किड्डा वधिया तरीका है जी, कहिंदिया कहिंदिया समा जाणा, बोलदिया बोलदिया समा जाणा। मैं एक वार अर्ज कीती सी कि हंस की जो मौत आती है सरोवर जिहड़ा रहिंदा है उहदे बारे क्या जांदा है कि वह पानी दे उत्ते तरदा तां है ही है ना, जदों दा अंतला समा आउंदा ते गहरे पानी दे विच जा के तरदा है, वह गाउणा शुरू कर दिंदा है, वह अपने गले तो सुर नाल कुछ गांदा है ते गांदिया गांदिया इन्ना अपना आपा भुल जांदा है, वह पानी दे विच ही समा जांदा है। बस मैं बेनती करा कहिंदिया कहिंदिया जिन्हों कह रहा उहदे विच समा जाना, उस विच लीन हो जाना। हजूर सच्चे पातशाह महाराज जी ने कृपा की, मैं फिर उस विषय ते भगत भंडार गुरबाणी लाल गावत सुनत कमावत निखाल। हुण एक उस दी व्याख्या ओवंकार है, एक अंक वरत्या, फिर अगे उस दे कुछ गुण दसे भी उह सच नाम जिहड़ा असीं सारा पढ़ने ये क्यों दसे, ये इस करके दसे कि उस एक नूं गांदियां गांदियां एक दिन तेरे अंदर वह गुण जरूर पैदा होणगे जिहड़े एक ओंकार दे अपने गुण ने। निरभयता आएगी, निरवैरता आएगी, तू समय दे बंधन तो उपर उठ जाएगा। साहिब अंग दा अर्थ करां तेरे अंदर सुते सिद्ध अनुभव प्रकाश होगा। खैर आपां अगे तुरना, अज विशा शुरू करना है। हजूर सच्चे पातशाह गुरु हरगोबिंद साहब जदों कश्मीर नूं गए ते सतगुरां ने जपजी साहब दे अर्थ सिखां नूं सुनाए। हजूर ने जपजी साहब दी जदों कथा मुकम्मल कीती, मैं इत्थे इक वार कहा सी, ते सिख ने जां सिखां ने सतगुरां दा शुक्र कीता इस करके भी आप जी ने जपजी साहब दी व्याख्या कीती। ते धन गुरु हरगोबिंद साहब दा उत्तर सी, कहिंदे सिखो जिन्नी क समझ पई असा ने जपजी साहब दे अर्थ कर दिते, बाकी इस बाणी दे अर्थ उचारण करता धन गुरु नानक साहब जानदा है। देखो शब्द ने गुरु बिलास पातशाह छेवीं दे बौर श्री मुख बचन पखानो, गुरु हरगोबिंद साहब ने बचन किया अर्थ याहे गुरु नानक जानो। जिन्नी कुछ समझ असी कह दिते इस दे अर्था नूं धन गुरु नानक साहब सच्चा पातशाह जाने। अज मैं आप नूं थोड़ा जिहा आपां शुरू करांगे अज, क्योंकि लड़ी एक ही चलनी है। सब तो पहली गल के इंसान अंदरों ते बाहरों निर्मल किवें होवे, जिन्हों जीओ निर्मल बाहरों निर्मल किया, जिन्हों दसवें जामे च सतगुरां ने खालसा किया शुद्ध प्योर किवें होवे, जिन्हों कबीर साहब जी ने मन निर्मल भया जैसा गंगा नीर किया, ओ निर्मलता ही ओ शुद्धता ओ पवित्रता इंसान अंदर जिन्हों सतगुरु सचियार पद कहिंदे आ ओ किवें प्राप्त होवे, कि उस तो पहला किसी ने यतन नहीं किया, कि उस नूं समझ नहीं सी मैं सचियार पद तक पहुंचना। थोड़ा जिहा आपां पाठ कर लईए, क्योंकि चार पौड़ियां दे अर्थ आपां चारे दिन करने अज समेत। आप जी देखो पहला सतगुरु प्रश्न पैदा करन तो पहला उन्हां चार साधना दा जिक्र करदे ने जिहड़े लोकां ने पहला कीते और कई अज वी ओह कर रहे ने। पहला बचन कीता सोचै सोच ना होवई, जे सोची लख वार चुपै चुप ना होवई, जे लाए रहा लिवतार भुखिया भुख ना उतरी, जे बन्ना पुरिया भार सहस सियाणपा लख हो है ता एक ना चलै नाल। देखो चार साधन ने, मैं सिर्फ पहला बेनती करनी क्यों ये चार पौड़ियां चुनिया। हजूर ने इस तो अगे बचन कीता पहला, फिर अर्थ करांगे आपां कि किव सचियारा होई है, जे सोचै सोच नहीं, जे चुपै चुप नहीं, जे भुखिया भुख नहीं, जे सहस सियाणपा नाल नहीं, ते अगला प्रश्न जिहड़ा असां लोकां पैदा करना सी ओ गुरु नानक साहिब ने खुद पैदा कर दिता। ओ प्रश्न हजूर ने कीता किव सचियारा होई है, किव कूड़ै टुटै पाल, इस प्रश्न दा उत्तर दित्तो ने
हुकम रजाई चलना नानक लिखिया नाल। ध्यान नाल सुनी जाओ बेनती मेरी जी, हुकम रजाई चलना नानक लिखिया नाल। एक शब्द सचियार ते हुकम, ये दो शब्द जेन च लैके चलांगे ते ये दो शब्द इस पौड़ी तो लैके चौथी पौड़ी तक चलणगे। बस इहदी व्याख्या ने अगलियां तीन पौड़ियां, हुकम रजाई चलना नानक लिखिया नाल। अगे है ओ हुकम की है, सिर मजे अज पौड़ियां पढ़ रहे हैं क्योंकि आप चार दिन अज समेत मैं फिर रिपीट कर रहा भी आप करनी गल यही है, पर अज सिर्फ इन बेनती कि यह पहली पौड़ी की यह तुख अगलिया तीन पौड़ियां तक व्याख्या करेगी। किव सचियारा हुई है किव कूड़ा टुटे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल। की वह हुक्म बादशाह दे हुक्म की तरह, की वह हुक्म किसी प्रेजीडेंट दे हुक्म की तरह, नहीं वह दैवी हुक्म है। उस हुक्म विच्चों सब कुछ निकलिया, हुक्म रजाई चलना। अगे गुरु जी कहिंदे ने हुक्मी होवन आकार, हुक्म ना कहया जाई, हुक्मी होवन जी हुक्म मिलै वडियाई, हुक्मी उत्तम नीच हुक्म लिख दुख सुख पाईए, इक ना हुक्मी बख्शीस एक हुक्मी सदा पवाईए, हुक्म अंदर सब को बाहर हुक्म ना कोए, नानक हुक्म जे बुझै ता होमै कहे ना कोई। फिर बेनती कि कूड़ा टुटे पाल, उस कूड़ पाल जिहड़ा शब्द वरतिया इत्थे सतगुरु ने एक नवा नाम दे दिता होमै। फिर बेनती उते है किव सचियारा होई है किव कूड़ा टुटे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल। ओखे हुक्म रजाई चलना दूजी पौड़ी ने फिर हुक्म रजाई चलना नु संखेप कर दिता, नानक हुक्म जे बुझै ता होमै कहे ना कोई। हुण जी जिन्ना बुझिया दो पौड़ियां वेखो समाप्त हुई, जिन्ना बुझिया हुक्म नु, क्योंकि अजे मैं कथा इहदी करनी है। सिर्फ बेनती है भी पहला आपां इह गल कर रही भी आपां तीन दिन च की करना है, ये सतगुरु की हजूरी च की बोलांगे की सुणांगे। हुण इत्थे नानक हुक्म है जे बुझै, जिन्ना हुक्म समझ लिया होमे च नहीं बोलते फिर की बोलते ने, कि उन्हां कोल ताकत नहीं, कि उन्हां कोल दाता नहीं, कि वह विद्वान नहीं, कि उस मौत जन्म का देख नहीं रहे। हजूर कहिंदे ने जिहड़ा हुक्म नूं समझ जांदा है फिर वह होमे का अभाव वो कोदे गीत गाउण लग पैंदा। केड़ा जी, गावे को तान होवे किसै तान, गावे को दात जाने नीसान, गावे को गुण वडियाईयां चार, गावे को विद्या विखम विचार, गावे को साज करे तन खेह, गावे को जी लै फिर देह, क्योंकि उते हा मुक्ता है। गावे को साज करे तन खेह, गावे को जी लै फिर देह, गावे को जापै दिसै दूर, गावे को वेखै हादरा हदूर, कथना कथी न आवै तोट, कत कत कथी कोटी कोट कोट, देंदा दे लेंदे थक पाहे जुगा जुगंतर खाही खाए। हुण सुनियो फिर बेनती, थोड़ा फिर पिछे चलांगे आपां क्योंकि बहुत सतगुरां ने बख्शिश कीती, इहदे विच ही सब कुछ दस दित्तो ने। मैं बेनती कीती पहली पौड़ी समाप्त होई ते हुक्म रजाई चलना इस तरह सी जी, दूजी पौड़ी समाप्त होई नानक हुक्म है जे बुझै, हुण तीजी पौड़ी समाप्त होण लगी, देंदा दे लेंदे थक पाहे जुगा जुगंतर खाई खाए, अगे हुक्मी हुक्म चलाए राह। हुण फिर बेनती सुनो, इत्थे शब्द हुक्मी आ गया, हुण अगे सी पिछली दूजी पौड़ी च पढ़ के आए हैं, फिर सुनियो, हुक्मी खोवन आकार हुक्म ना कहया जाई, हुक्मी खोवन जी हुक्मी खोवन जी, इत्थे शब्द आ गया हुक्मी हुक्म चलाए राह। हुण दोनों दे उचारण इको ने पर अर्थ एक ने। फिर अर्ज कह जी, हुक्मी हुक्म चलाए राहो, इत्थे हुक्मी दा अर्थ है जिदा हुक्म चल रहा है। फिर बेनती, हुक्मी ते हुक्म दो शब्द ने, नाम ते नामी दो शब्द ने। प्यारे, हुक्मी है जिहड़ा उहदे हुक्म नाल सब कुछ हो रहा है, ते जिहड़ा इह आया हुक्मी होवण आकार उहदा अर्थ है हुक्म नाल, ते हुक्मी दा अर्थ है इत्थे हुक्म करन वाला। पर शब्द उही चलता पिया, हुक्म रजाई चलना नानक हुक्म है जे बुझे,
इत्थे सतगुरु कह रहे ने बख्श रहे ने सानू असीस के हुक्मी हुक्म चलाए राह नानक विगसै वे प्रवाओ। फिर सवाल उत्थी खलोता है, महाराज आप जी ने प्रश्न पैदा किया किव सचियारा हुई है, सचियारता किवें, खालसा किवें, प्योर किवें, इको प्रकरण चला रहे ने हुक्मी हुक्म रजा। फिर चौथी पौड़ी च सतगुरां ने सानू दात दिती किवें किवें सचियार होवे। कहिंदे इकला तू नहीं, जिस दिन तू अंदरों सचियार हो गया सच एवे के जिधर झाती मारेगा सचियारता सचियारता ही नजर आएगी। हुण चौथी पौड़ी है साचा साहिब साच नाए पाख्या पाओ अपार आख है मंग है देह देह। याद रखियो महाराज ने शब्द वरत्या आख है मंग है देह देह दात करे दातार। फिर के अग्गे रखिए जित दिसै दरबार मुह के बोलन बोलिए जित सुन तरे प्यार। वेखो ये फिर सानू हुण साधना दस रहे मुह के बोलन बोलिए जित सुन तरे प्यार। इत्थे हुक्म नू जे समझने जे गाउणा चाहने जे खौमे दा भाव करने ते सब तो पहली साधना ए कर अमृत वेला सच नाहो वडियाई विचार। करमी आवे कपड़ा अगे उस दिन कथा करांगे दी कर्मा नाल ए शरीर कपड़ा चंगे कर्मा नाल मनुखा जन्म फिर मिल सकता है पर मुक्ति नहीं मिलती, मुक्ति ओदी नजर नाल मिलती है। करमी आवे कपड़ा नदरी मोख द्वार। अगे फिर पहली पौड़ी दा उत्तर इस तुक विच आया नानक एवें जानिए सब आपे सचिहा। क्योंकि दी शुरुआत है पहली पौड़ी दी केव सचियारा होई इस प्रश्न तो। शुरुआत का मतलब एदी व्याख्या कह लो कि किवें सचियार होए। मन च आया भी ये असी रोज पाठ कर रहे हैं ते सतगुरु तुसी साढ़े ते मेहर कर दिओ। पिछले साल तो पिछले साल मेरा ख्याल 2-3 साल होए ते कनेडा कथा कीती ते आप जी हैरान हो गए एक पौड़ी सानू दूजी पौड़ी विच ले जांदी पई है। पौड़ी कह रही है तू आ जिहड़ा तैनू कहा हल हर पौड़ी मुकम्मल है नहीं कि अधूरी हो ਉਹ ਪੌੜੀ ਸਾਨੂੰ ਦੂਜੀ ਚ ਲਿਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦੇ ਅਰਥ ਇੱਥੋਂ ਦੇਖ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਪੌੜੀ ਅੱਗੇ ਲੈ ਜਾਂਦੀ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਕਿ ਪੰਜੇ ਖੰਡ ਵੀ ਤਾਂ ਹੀ ਨੇ ਨਾ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਅਗਲੀ ਪੌੜੀ ਚ ਲੈ ਕੇ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਬਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼। ਇੱਥੇ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮੈਂ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਮੈਂ ਅਖੀਰਲੀਆਂ ਤੁਕਾਂ ਬੋਲ ਰਿਹਾ ਤਿੱਥੇ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋੜ ਆਨੰਦ। ਪਰ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਮਿਲਦਾ ਹੈ? ਇਹ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ। ਇੱਥੇ ਪੜ੍ਹਦਿਆਂ ਕਰਮ ਖੰਡ ਤੱਕ ਲੈ ਗਏ ਤੇ ਕਰਮ ਖੰਡ ਦੀ ਪੌੜੀ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਨਹੀਂ ਅੱਗੇ ਤੁਰ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਖਾਰ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਮਨ ਸੀ ਵੀ ਇਹ ਚਾਰ ਦਿਨ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤਾਂ ਚਾਰੇ ਪੌੜੀਆਂ ਦਾ ਪਾਠ ਆਪਾਂ ਰਲ ਕੇ ਕਰ ਲਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਸਮਝ ਪਈ ਪ੍ਰਕਰਨ ਇੱਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬੰਦਾ ਸਚਿਆਰ ਕਿਵੇਂ ਖੋਵੇ, ਕਿਵੇਂ ਪਵਿੱਤਰ ਹੋਵੇ, ਕਿਵੇਂ ਝੂਠ ਦੀ ਕੰਧ ਟੁੱਟੇ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਾਧਨ ਵਰਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਧਨਾਂ ਦਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਖੰਡਨ ਤਾਂ ਕੀਤਾ, ਤੁਰੇ ਜ਼ਰੂਰ ਸਨ ਪਰ ਮੰਜ਼ਿਲ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨੇ ਸੰਤੁਰ ਰਹੇ। ਦੁਰਾਹੇ ਉੱਤੇ ਬੰਦਾ ਕਿਤੇ ਭਟਕ ਜਾਏ, ਸਹੀ ਰਸਤਾ ਨਾ ਚੁਣਿਆ ਜਾਏ, ਗਲਤ ਰਸਤੇ ਵਰ ਪੈਰ ਪੱਟ ਲੈ, ਐਨਰਜੀ ਉਹਦੀ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਸਫ਼ਰ ਉਹ ਵੀ ਕਰਦਾ ਪਰ ਅਸਲ 'ਚ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋਈ ਜਾਂਦਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਚਾਰ ਸਾਧਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਜਿਹੜੇ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਕੀਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸਚਿਆਰਤਾ ਲਈ ਅੰਦੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦੇ ਤੜਪ ਹੈ ਮੈਂ ਸਚਿਆਰ ਹੋਵਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾ ਬਚਨ ਹੈ, ਆਪਾਂ ਅਰਥ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨੇ ਆ, ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ। ਤੇ ਮੈਂ ਆਰੰਭ 'ਚ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਅਰਥ ਕਰਨ ਨੂੰ ਆਖਰੀ ਅਰਥ ਮਤ ਸਮਝਣਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਜੰਮਿਆ ਜੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਜਪ ਦੇ ਮੁਕੰਮਲ ਅਰਥ ਕਰ ਸਕੇਗਾ। ਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸੋਚ ਸ਼ਬਦ ਹੈ, ਪਹਿਲਾਂ ਅਰਥ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦੇ ਚਿੰਤਨ ਨਾਲ ਵੀ ਕੀਤੇ ਗਏ। ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸੁਚਮਤਾ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਉਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਭਾਈ ਸੰਤੋਖ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਚਮਤਾ ਦਾ ਅਰਥ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਜਲ ਔਰ ਮ੍ਰਿਤਕਾ ਕੇ ਸਾਥ ਸੁਚਮਤਾ ਕਰਨੀ। ਆਪ ਸਮਝਣੇ ਨਾ, ਇੱਕ ਪਾਣੀ
ਤੇ ਦੂਜੀ ਮਿੱਟੀ ਜਿਹੜੀ ਵਰਦੇ ਆ ਜੀ ਰੇਤੇ ਨਾਲ ਸੁਚਮਤਾ ਕਰਨੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਚ ਦੇ ਅਰਥ ਕੀਤੇ ਕਿ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਫਿਰ ਉਹ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਸੋਚ ਦਾ ਅਰਥ ਚਿੰਤਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਸੋਚਣਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪ ਆ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਸਿਆਣਪਾਂ ਵਿੱਚ ਸੋਚ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ, ਸੋਚਦਾ ਹੈ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀ ਅੰਦਰ ਦੀ ਸੁਚਮਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਕਿਹੜਾ ਤਰੀਕਾ ਅਪਣਾਇਆ, ਉੱਥੇ ਬਚਨ ਮੈਂ ਆਪ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰਾਂ। ਸੋਚੇ, ਪਰ ਇਹ ਚਾਰੇ ਸ਼ਬਦ ਚਾਰੇ ਤਰੀਕੇ ਮਨ ਨਾਲ ਟੁਕਾਣੇ ਨੇ। ਬਾਹਰ ਦੀ ਸੁਚਮਤਾ ਨਾਲ ਮਨ ਸੁੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਬਾਹਰ ਦੀ ਚੁੱਪ ਨਾਲ ਮਨ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸੱਚ ਇਹ ਵੇ, ਬਾਹਰ ਦੇ ਵਰਤ ਰੱਖਣ ਨਾਲ ਅੰਦਰ ਦੀ ਭੁੱਖ ਨਹੀਂ ਮਰੀ, ਬਾਹਰ ਦੀਆਂ ਚਲਾਕੀਆਂ ਸਿਆਣਪਾਂ ਵਰਤਣ ਦੇ ਨਾਲ। ਸੱਚ ਇਹ ਵੇ, ਪਦਵੀ ਪੈਸਾ ਵਾਹ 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 ਕਮਾਈ ਜਾਏਗੀ, ਪਰ ਇਹ ਸਿਆਣਪ ਮਨ ਨੂੰ ਸਵੱਛ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗੀ। ਇਹ ਚਾਰੇ ਬਚਨ ਮਨ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਬਚਨ ਕੀਤਾ ਸੋਚੈ, ਸੋਚ ਨਾ ਹੋ ਬਈ। ਗੁਰਮੁਖੋ, ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਅਰਥ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। ਸੋਚੈ ਪਵਿੱਤਰਤਾ ਨਾਲ ਜਾਂ ਸਰੀਰਕ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਸੋਚੈ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਾਲ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੀ। ਫਿਰ ਸੁਣੋ ਇਹਦੇ ਅਰਥ, ਬੇਨਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਆ ਗਿਆ ਸੋਚੈ, ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਹੋ ਗਿਆ ਸਰੀਰਕ ਇਸ਼ਨਾਨ। ਹੁਣ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋ ਬਈ, ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਤਾਂ ਸੋਚ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੇ ਅਰਥ ਕਰਨੇ ਪੈਣਗੇ, ਮਨ ਦੀ ਸ਼ੁੱਧਤਾ। ਫਿਰ ਅਰਜ਼ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿਪੀਟ ਕਰਨਾ ਵਾ, ਸੋਚੈ ਬਾਹਰ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਾਲ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋ ਬਈ, ਤੇਰੇ ਅੰਦਰ ਨੇ ਸੁੱਚਿਆ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਪਹਿਲੀ ਸੋਚ ਸਰੀਰਕ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਦੂਜੀ ਸੋਚ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਉਹਦਾ ਸੰਬੰਧ ਮਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਇਹਦਾ ਅਰਥ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਵੀ ਬਾਹਰ ਦੇ ਪਿੰਡੇ ਧੋਣ ਨਾਲ ਪਿੰਡਾ ਨਹੀਂ ਧੁੱਪਣਾ, ਬਾਹਰ ਦਾ ਪਿੰਡਾ ਧੋ ਰਿਹਾ ਪਰ ਅੰਦਰ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ। ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਸਮਝ ਗਏ ਨਾ ਜੀ? ਸੋਚੈ ਬਾਹਰ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਾਲ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਅੰਦਰ ਵਾਲਾ ਮਨ ਪਵਿੱਤਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ, ਜੇ ਲੱਖਾਂ ਵਾਰੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਲੈ, ਬਾਹਰ ਦੇ ਤਨ ਧੋਣ ਨਾਲ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਉਹ ਧੁੱਪਣਾ। ਥੋੜੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਨੇ ਸੰਬੰਧੀ। ਦੇਖੋ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੇ ਦੋ ਪੱਖ ਰੱਖੇ ਆ। ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ ਮਨ ਦੀ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵਿਦਵਾਨ ਦੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ, ਮਨ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਜਿਸ ਪਾਸੇ ਉਲਾਰੂ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਅਰਥ ਕੱਢ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਣੀ ਚੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦਾ। ਕਿਸੇ ਲਿਖਾਰੀ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਸੰਪਰਦਾ ਤੋਂ, ਜਥੇਬੰਦੀ ਤੋਂ, ਕਿਸੇ ਵਿਦਵਾਨ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਵੇ, ਈਵਨ ਕਿ ਅਨਮਤ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਗਿਆਨ ਵੀ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਬੰਦੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਅਰਥ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਉਸ ਗਿਆਨ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਵਿਚਾਰਧਾਰਾ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤ ਸਾਹਮਣੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦਿੰਦੇ। ਅਰਜਨੀਸ਼ ਨੇ ਅਰਥ ਕੀਤੇ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ। ਮੈਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਤਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਮੈਂ ਪੁਣੇ ਜਾਣਾ ਕਥਾ ਕਰਨ, ਕੈਂਟ ਵੀ ਜਾਣਾ, ਉਹਦੇ ਪਿਛਲੇ ਪਾਸੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਆਸ਼ਰਮ ਇਹਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਅਰਥ ਕੀਤੇ, ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਬਹੁਤ ਸੋਹਣਾ, ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ, ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ। ਪਰ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪੜ੍ਹਿਆ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਨੇ। ਪਰ ਉਹ ਇੱਕ ਥਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਬੋਲਦਿਆਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਖੁੰਟੀ ਕਿਸੇ ਕੀ ਵੀ ਹੋ, ਕੋਟ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹੀ ਉਤਾਰੂੰਗਾ। ਇੰਨੀ ਗੱਲ 'ਚ ਆਪਣੀ ਅੰਦਰ ਸਾਂਝਾ ਕਰ ਗਿਆ। ਖੁੰਟੀਦਾਰ ਸਮਝੇ ਨਾ, ਇਕੱਲੀ ਖੁੰਟੀ ਕਿਸੇ ਕੀ ਵੀ ਹੋ, ਕੋਟ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਉਤਾਰੂੰਗਾ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿੱਲੀ ਬਾਣੀ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਕਿੱਲੀ ਬੁੱਧ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਕਿੱਲੀ ਗੀਤਾ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਕਿੱਲੀ ਧੰਪਤ ਦੀ ਹੋਵੇ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਗ੍ਰੰਥ ਦੀ ਖੁੰਟੀ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦਾ ਕੋਟ ਹੀ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਟੰਗਾ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਕਿੱਲੀ ਨੂੰ ਯੂਜ ਕਰਾਂਗਾ, ਵਰਤਾਂਗਾ। ਵਿਦਵਾਨ ਬੜਾ, ਕੋਈ ਮੈਂ ਤਰਕ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਗੱਲੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਵੀ ਅਰਥ ਕੀਤੇ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਅਰਥ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੋਚ ਦਾ ਅਰਥ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਪਰ ਉਸ ਇਸ਼ਨਾਨ ਦੇ ਅਰਥ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਅਸੀਂ ਗੁਰਮਤ ਰਹਿਣੀ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੰਦੇ। ਆਪਾਂ ਬਾਣੀ ਚੋਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਹਰ ਚੀਜ਼, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਪੱਖ ਤਾਂ ਰੱਖ ਦਿਆਂਗੇ। ਮੈਂ ਰੱਖਾਂਗਾ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋ ਬਈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਸਾਨ ਬਾਹਰੋਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੰਮ ਸੌਖਾ ਹੈ, ਮਨ ਫਿਰ ਵੀ ਧੁੱਪ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ। ਗੁਰਮੁਖੋ, ਜੇ ਮਨ ਮੈਲਾ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਇੰਦਰਾ ਮੈਲਾ ਹੈ, ਜੇ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੈ ਤੇ ਹਰ ਇੰਦਰਾ ਹੀ ਨਿਰਮਲ ਹੈ।
मन मैला है, अखा जिन्ना मर्जी धोई जाए, सुरमे कजल कोई अंजन पाई जाए, प्रभावित करनिया लखा नू, पर हैं ता मैलिया ना, कन मैले नहीं। बाबा जी ने शब्द वरत्या मन मैला, सब किछ मैला, सब किछ गया, सब किछ दार्थ कपड़े नहीं। महाराज ता बाणी चेतू ता कहिंदे आ कि मैले जिन चिट्टे जिन के कपड़े, मैले चित कठोर जियो। सब किछ मैला किवें हो गया? बग्गा बग्गे कपड़े तीर्थ मंज वसन, हजूर शब्द वरत रहा सब किछ मैला की है। मन मैले सब किछ मैला, तन धोते मन अच्छा ना होए, जिनू गुरु जी कह रहे सोचा सोच ना हो वही, तन धोते मन अच्छा ना होए, सोच करे दिन से रात, मन की मैल ना तनते जात। देखो बाणी ने संबंधी, क्योंकि उत्थे तीर्थ इशनान की बड़ी वड्डी महानता है, बड़े वड्डे उहदे अर्थ ने। उंज तीर्थ लफ्ज मैं आप नूं शायद एक बार अर्ज किसी थी, तीर्थ लफ्ज नाल हेठ ना करिए, तीर्थ दे लफ्ज ही अर्थ ही पवित्र हुंदा है। नाम भी तां तीर्थ है, गुरु भी तां तीर्थ है, आप सत संगत बैठे हो कि ये तीर्थ नहीं? जिथे महापुरख दे चरण पै जन, उस जमीन दी मिट्टी भी तीर्थ बन जाती है। फिर इस बेनती एक पक्ष है, उत्थे इशनान करन जांदे सन, अज भी लोग जांदे आ इशनान करन जा रहे आ, पर रस्ते च गल्लां होर हो रही ने, मन दी बिरती होर है। मैं तो एक बेनती करना, किसी गुरमुख ने मैनू कहा सी, ते मैं अज भी जिथों भी गुण मिले, ये नहीं देखना भी इन्ना चिर हो गया कथा करदे आ उहदा अंत नहीं। वो इको गल कहिंदे सन कि हरिमंदर साहिब आउंदे हो गुरु रामदास लिखी लैके आए, देग तां है ही है ना, भी देग दी आपां अरदास कराने आ, तूं चाहीदा भी है किसी भी धार्मिक स्थान ते जदे जाओ गुरमुखो देग जरूर काया करो, भावें थोड़े तो थोड़े माया दी कराओ, क्योंकि गुरु घर विच देग दी प्रवानगी है। महाराज तेथों तां कहिंदे आ कि जदों किसी बंदे दा कोई काम अड़ जाए, ते कहना तां सतगुरु नूं है ना, पंजां सिंघां रहतवाना नूं लियावे, अमृत वेले इशनान करे। शायद इक नां सुनिया होया संत निरंजन सिंह जी पटियाले वाले होए आ, बहुत घट सज्जना नूं पता है। उहनां दे जीवन च मैं पढ़िया, वह कहिंदे आ कि उंज उंज रहतनामे च भी है रहतवान सिंह आउण। प्लीज फिर भी बेनती है, इहनूं ये ना जोड़ के देखो भी रहत मर्यादा च कित्थे लिखिया होया है कि नहीं जी। वो कहिंदे सन जीवन वाले सिंह हुण अमृत वेले आउण, सिमरन करन, हर एक सिख सुरत नाल जपजी साहिब दा एक एक पाठ करे, फिर सतगुरु दे चरणा च पंजे पल्ला पा के देग लैके अरदास कर, हजूर सच्चे पातशाह प्रसन्न हुंदे आ। एक है तरीका सी गुरु रामदास जी जा दरबार जाने देग लैके, दूसरा तरीका है घरों चलदियां जिन्ना क समा है उन्ना कु समा ही लोड़ अनुसार बोले, उंज गुरुद्वारे आउंदियां सतगुरु दी बाणी दी भेटा लै के सिख गुरु कोल आवे। फिर देखे आउंदियां सार स्टेज ते भाई साहब कीर्तन करदे हुण ते मन क्यों नहीं टिकूगा कि सतगुरु हुण कई सिंह ने जी वो रामकली की वार परिक्रमा च खलो के गुरु रामदास दे घर वल मुख करके पढ़दे, ना करता कादर करे क्यों बोल होवै जो कीमत है, अठ पौड़ियां ने हर सिख अमृत वेले पढ़िया करो, वैगुरु बाणी जिन्नी पढ़ांगे उन्ना भला होना, क्यों पढ़ो जी, वारा तां बाई ने इन्हां समेत नहीं। गुरमुख कहिंदे सन कि इस वार नूं गाया अठ पौड़ियां ते गुरु नानक दी निंदिया दा पाप कटिया गया, इस तरह है ना, निंदिया तां होई दोनां तों, पर यह भी बेनती है वो तर गए उन्हां दी बाणी, असी अज भी उन्हां नूं उस ढंग नाल पेश ना करिए। मैं उस दिन कहा कि जदों गुरु हरगोबिंद साहब डेरा साहब गए, लाहौर गए गुरुद्वारा डेरा साहब, उत्थे सत्ता बलवंड दोनों गुरमुखां ने, मैं गुरमुख शब्द वरतांगा, बाणी दे उच्चारण करता ने, असी मत्था टेकने धुर नाल जुड़ चुके आ, दोनों ने कीर्तन किया, कीर्तन तो बाद ते आज कीर्तन बहुत लंबेरा किया, इन्ना भिज के कीर्तन किया, समा स्थान सब कुछ भुल गया, इको दम साज बंद हो गया, आवाज बंद हो गई, संगत दे नेत्र खुले,
ਦੋਨੋਂ ਭਰਾ ਗਲ ਚ ਪੱਲਾ ਪਾ ਕੇ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਡਾ ਅੰਤਲਾ ਸਮਾਂ ਆ ਗਿਆ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਲੈਣ ਆ ਰਹੇ ਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਭੁੱਲਾਂ ਨਾ ਚਪਾ ਲਿਓ। ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰ ਮੂਰਤ ਮਨ ਮੈਂ ਦ੍ਰਿੜ ਕੀਨੀ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਮੂਰਤ ਨੂੰ ਮਨ ਚ ਦ੍ਰਿੜ ਕਰ ਲਿਆ। ਸਤ ਨਾਮ ਕਹਿ ਬਪ ਤੇ ਤਜ ਦੇਨੀ, ਬਪ ਦਾ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਸਰੀਰ, ਸਤ ਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕਿਹਾ, ਦੋਨਾਂ ਨੇ ਇਕੱਠਿਆਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਰੀਰ ਤਿਆਗ ਦਿੱਤਾ। ਇਹਦੀ ਗਦੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਰੁਸਣ ਵਾਲੀ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਨੈਗੇਟਿਵ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਜਾਂਦਾ ਉਧਰ। ਗੁਰਮੂਰਤ ਮਨ ਮੈਂ ਦ੍ਰਿੜ ਕੀਨੀ, ਸਤ ਨਾਮ ਕਹਿ ਬਪ ਤਈ ਦੀਨੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਸ ਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ ਕਰਨੇ ਆ, ਸੱਚ ਇਹ ਪਤਾ ਨਹੀਂ 24 ਘੰਟਿਆਂ ਚ ਕਿੰਨਿਆਂ ਕੋਈ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ, ਕਿੰਨਿਆਂ ਕੋਈ ਦਾ ਬੁਰਾ ਚਿਤਵਿਆ। ਉਂਝ ਤਾਂ ਸੱਚੀ ਏ ਕਿ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਹਰ ਤੁਕ ਸਾਡਾ ਆਧਾਰ ਹੈ, ਪਰ ਕਾ ਬੁਰਾ ਨਾ ਰੱਖੋ ਚੀਤ, ਤੂੰ ਕੋ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਪਾਈ ਮੀਤ, ਤੂੰ ਚਾਹਨਾ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖ ਕੱਟੇ ਜਾਣ, ਤੂੰ ਛੱਡ ਦੇ ਬੁਰਾ ਚਿਤਵ ਨਾ। ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਜੀ, ਇਹ ਪਾਠ ਹੈ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਭੇਟਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਸਿਵਤ ਸਲਾਹ ਦਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇੱਥੇ ਕਿਹਾ ਬਾਹਰ ਮੁਖੀ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਾਲ ਮਨ ਸੁੱਚਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਬਾਣੀ ਨੇ ਸਪਸ਼ਟ ਕਿਹਾ। ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਸੁੱਚਾ ਹੋਣਾ ਜੀ? ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਦਾ ਕਾਰਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੰਦਾ ਮਨ ਨੂੰ ਧੋਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਵਿਖਾਵੇ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਵਿਖਾਵੇ ਦਾ ਲਵ ਸੁਣਿਓ, ਵਿਖਾਵੇ ਦਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਬਾਣੀ ਚ ਕਿਹਾ ਨਾਵਣ ਚੱਲੇ ਤੀਰਥੀ, ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲਖਵਾਰ। ਨਾਵਣ ਚੱਲੇ ਤੀਰਥੀ ਮਨ ਖੋਟੈ ਤਨ ਚੋਰ, ਮਨ ਖੋਟ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਤੇ ਤਨ ਵਿੱਚ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਲੋਭ ਹੰਕਾਰ ਦੇ ਚੋਰ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਨਾਵਣ ਚੱਲੇ ਤੀਰਥੀ ਮਨ ਖੋਟੈ ਤਨ ਚੋਰ, ਇੱਕ ਭਾਉ ਲੱਥੀ ਨਾਤਿਆਂ। ਮੈਂ ਉਸ ਦਿਨ ਕਿਹਾ ਇੱਥੇ ਸ਼ਬਦ ਹੈ ਭਾਉ, ਉਂਝ ਗੁਰਬਾਣੀ ਚ ਭਾਉ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ੀ ਅਰਥ ਹੁੰਦਾ ਪ੍ਰੇਮ, ਪਰ ਭਾਉ ਲਫ਼ਜ਼ ਦਾ ਅਰਥ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਆਇਆ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਹੜੇ ਆਪ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਸੌਖਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਕਥਾ ਕਰਦੇ ਸਟੇਜ ਤੇ, ਆਪ ਸਹਿਜ ਪਾਠ ਖੰਡ ਪਾਠ ਸਾਹਿਬ ਪਾਠ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਸਿੰਘ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਹੈ, ਰਾਤ ਕਥੂਰੀ ਵੰਡੀਐ ਸੁੱਤਿਆਂ ਮਿਲੈ ਨਾ ਭਾਉ, ਪਰ ਇੱਕ ਹੈ ਜਿਨ ਮਨ ਭਾਉ ਤਿੰਨਾ ਮਨ ਭਾਉ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਭਾਉ। ਇੱਥੇ ਭਾਉ ਉਚਾਰਨ ਇੱਕੋ ਹੈ ਪਰ ਅਰਥ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਰੱਖੇਗਾ। ਇੱਥੇ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਭਾਉ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਪ੍ਰੇਮ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੈ ਇੱਕ ਭਾਉ ਸੁੱਤਿਆਂ ਮਿਲੇ ਨਾ ਭਾਉ, ਉੱਥੇ ਭਾਉ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਹਿੱਸਾ। ਵੰਡਦਾ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਆ ਤੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ, ਹਿੱਸਾ ਦਾ ਅਰਥ ਇੱਕ ਭਾਉ ਲੱਥੀ ਨਾਤਿਆਂ, ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਵਾਕਈ ਨਾਤਿਆਂ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਰ ਤੋਂ ਪੈਰਾਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਮੈਲ ਚੜੀ ਸੀ ਉਹ ਲੈ ਗਈ, ਇੱਕ ਹਿੱਸਾ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰ ਦੂਜਾ ਹਿੱਸਾ ਮੈਲ ਨਾਲ ਭਰਿਆ, ਸਭ ਤੋਂ ਖਤਰਨਾਕ ਮੈਲ ਉਹ ਹੈ। ਫਿਰ ਬੇਨਤੀ, ਨਾਵਣ ਚੱਲੇ ਤੀਰਥੀ ਮਨ ਖੋਟੈ ਤਨ ਚੋਰ, ਇੱਕ ਭਾਉ ਲੱਥੀ ਨਾਤਿਆਂ, ਦੋਏ ਭਾ ਦੂਜਾ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਹੋਰ ਚੜ ਗਏ। ਕਿਉਂ ਜੀ? ਇੱਕ ਮਨ ਵਿੱਚ ਖੋਟ ਸੀ, ਤਨ ਵਿੱਚ ਚੋਰ ਨੇ, ਤੇ ਹੋਰ ਕਿਉਂ ਚੜ ਗਈ? ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਲੈ ਵੀ ਗਈ ਤੇ ਚੜ ਵੀ ਗਈ, ਚਮੜੀ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਮੈਲ ਲੈ ਗਈ ਤੇ ਫੁਰਨਿਆਂ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਚੜ ਗਈ। ਜਿਹਨੇ ਨਹੀਂ ਨਹਾਤਾ ਉਹਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੰਕਾਰ ਦੀ ਮੈਲ ਹੋਰ ਬੰਨ ਕੇ ਆ ਗਿਆ। ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ਬਦ ਆਪ ਜੀ ਹਰ ਵਾਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਅਰਥਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਪਾਰਾਵਾਰ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਭਾਉ ਲੱਥੀ ਨਾਤਿਆਂ, ਦੋਏ ਭਾਏ ਚੜੀਐਸ ਹੋਰ, ਬਾਹਰ ਧੋਤੀ ਤੁੰਬੜੀ ਅੰਦਰ ਵਿਸ਼ਨ ਕੋਰ, ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਬਾਹਰ ਤੁੰਬੜੀ ਆ ਜੀ, ਲੋਕੀ 68 ਤੀਰਥ ਨਾ ਹੀ ਕਹਿ ਲਓ, ਬਾਹਰ ਧੋਤੀ ਤੁੰਬੜੀ ਅੰਦਰ ਵਿਸ਼ਨ ਕੋਰ, ਸਾਧ ਭਲੇ ਅਨ ਨਾਤਿਆਂ, ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਹੈ ਨਾਨਕੇ ਮੈਂ ਜਾਣੀਏ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ। ਸਾਧ ਭਲੇ ਅਨ ਨਾਤਿਆਂ, ਚੋਰ ਸੇ ਚੋਰਾ ਚੋਰ, ਜਿਹਨੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਚ ਗਿਆ। ਫਿਰ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਚਲੋ ਬਚਨ ਅਸੀਂ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਦੀ ਬੜੀ ਮਨ ਚ ਉੱਠੇਗਾ, ਫਿਰ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਅੰਦਰ ਉੱਠਣੇ ਨੇ ਉਬਾਲੇ। ਆ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਛੋਟਾ ਘੱਲੂਘਾਰਾ ਸੀ ਸਰਦਾਰ ਸੁੱਖਾ ਸਿੰਘ, ਜਿਹਨੇ ਮਹਿਤਾਬ ਸਿੰਘ ਦਾ ਸਿਰ ਵੱਢਿਆ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਰਾਤੀ, ਕਹਿੰਦਾ ਰਾਤੀ ਕਿਉਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰੀਏ ਅਸੀਂ ਚੋਰ ਹਾਂ? ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਨਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਘੋੜੇ ਸਮੇਤ ਕਰਾਂਗਾ। ਦੇਖਿਓ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਦੀ, ਘੋੜੇ ਸਮੇਤ
पंथ प्रकाश विच घोड़े समेत उस वेले जो छोटा घलूकारा होना सी घर ते कढे सिंह बन लुकै बन लक नीर तजाए नीर लुकाए घरों कढ दिते जंगल चले गए जंगल च अग ला दिती अग लगी सामने दरिया सी रावी च उहदा छाला मारिया जदों डुबदिया किसे दा सिर बाहर निकले गोली मारनी वह कहिंदा सिख किथे जाण रब्बा घर ते कढे सिंह बन लुकै बन तज नीर लुकाए नीर लुके जो ना बचे कहो सिंह कत जाए किथे जाण उह वेले उह इशनान करदे रहे। मैं फिर बेनती करांगा एक हुंदा सुनिया दूजा है तजर्बा वैगुरु खोमे तो बचाई सच एवे जिन्ना मर्जी मन खिंडिया होवे तड़फदा होवे बाणी पढ़दियां पढ़दियां गुरु रामदास दे जल च टुब्बी मारो शब्द पढ़ो सच एवे खिंडी हुई सुरत नूं ऐ इशनान टिका के रख दिंदा है। इस इशनान नूं गंगा नाल तुलना ना दिओ। फिर बेनती है मैं फिर उस विषय ते आवांगा कि गुरु साहब ने एक वह इशनान कह रहा जिदे विच मन नूं सुचियां करन नूं बंदा तैयार नहीं जिन्हों सतगुरु बचन कर दिया पाप करें पंचा के बस रे तीर्थ नहाए कहे सब उतरे बौर कमावे होए निसंक जमपुर बांध खरे कलंक नावन को तीर्थ करे मन बौरा रे पूजन को बहु देव कहो कबीर छूटन नी मन बौरा रे सोचा सोचना हो भी कहो कबीर मन छूटन नी मन बौरा रे। महाराज कहिंदे ने छूट नहीं सकता। देखो ये शब्द सतगुरां ने कहा। हुण दूजा पक्ष कि इत्थे इशनान दा खंडन हो गया हुण ये तुक लई कह दिता बाबा जी ने ते पहली तुक च कह दिता जी नहाना विकार है पर याद रखो किन्ना दा विकार जिहड़े मन धोण नूं तैयार ने हुण इहदे अर्थ रहत नाल ना कटिए। हथ जोड़ के बेनती है सब तो वड्डा धोखा हुंदा एदू वड्डा पाप ही कोई नहीं गुरु की गल लका के अपनी खौमे नूं प्रगटावा करना। हुण ये कह देना नहीं जी जल के मजन जेगा तो वह नित नित मिंडक नावे कह दिता ते गुरु साहब तो कहिंदे ने नित नित सिख करमी करदा उठ इशनान करो प्रभाते ये नित नित नहीं सोए हर आराधे। हुण आराधे शब्द नूं नाल लैके चलीए अमृत वेले उठ के इशनान करी ते नाल सौन दिया तक इत्थे क्यों कह दिता सोए हर आराधे ये नहीं कहा सवेरे आराधे सवेरे कहता इशनान कर बई उठ इशनान करो प्रभाते सोए हर आराधे। जदों अज तुक मैं पढ़ रहा सा रस्ते च भावें मैं गल्लां करना चित में रहदी सी मैं कथा ही करनी है इउं सतगुरु कह रहा जेड़ा प्रभाते उठ के सिख इशनान करेगा वह नाम जरूर जपेगा ते सौण तक वह नाम जपेगा। फिर बेनती प्रभात तो लैके सौण तक वह नाम जपेगा सोए खर आराधे बिखड़ा दाव लगावे मेरा सतगुर सुख सह सेती कर जाते। बड़े बिखड़े रस्ते होणगे बड़िया मुसीबतां दे पहाड़ टुटणगे बस दो काम करी उठ के इशनान करके सौन तक जिन्नी देर तक तू जागना सिमरन करी जिन्निया बिखम थावां ने सतगुरु हाथ दे के तेनू कढ लएगा इत्थे इशनान किया है ना। एक होर बेनती वेखो सारिया महापुरखां ने कीता इशनान दा खंडन पर कपट वालियां दा जिवें असीं पढ़ने हां एक बचन हुंदा है हजूर दा नाए नवाजां नातै पूजा नामन सदा सुजाणी ये तुक बिरहल पहली बारी पाठ ते तुहां करदे हां बड़ी वजी मेरे मन च फिर आया भी दूजा पाकी क्योंकि सोचा सोचना कह दिता नाल ही रहत दा भोग पा दिता बिना हुंदा कोई फायदा नहीं मैं किहड़ा कहना पर गुरु साहब कह रहे आ नाए निवाजां ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਾ ਰਹੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਹੇਠ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਣੀ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਜੈਨੀਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਫੁੱਲ ਫਦਈਅਤ ਲੈਣ ਪੜਾਸਾ ਪਾਣੀ ਦੇਖ ਸੰਘਾਈ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਭੱਜਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਹਜ਼ੂਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਭਲੇ ਲੋਕੋ ਚੰਗਾ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵਜ਼ੂ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਹਾਏ ਨਿਵਾਜਾਂ ਨਹਾਤਾ ਪੂਜਾ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹਿੰਦੂ ਹੈ ਪੂਜਾ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰੀਰਕ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਦਾ ਨਾਮਣ ਸਦਾ ਸੁਜਾਣੀ चंगे आचरण वाले बंदे अमृत वेले उठ के इशनान करदे आ। ये गुरु नानक साहब दीआं तुकां ने आप देख लिया जे नहाए निवाजां नहाए निवाजां नातै पूजा नामन सदा सुजाणी। महाराज कहिंदे ने प्यारिओ मोयां जीव दियां गत होवै
जां सिर पाइए पानी। हुण इह जिहड़े पानी तों हेठ करने नहीं जी इशनान दा खंडन, फिर इह वेखो मोया जदों बंदा मरदा है चाहे इत्थे उत्थे जिहदी बॉडी मिल जाए असीं उहनूं फूकण तों पहलां इशनान कराने आ ना, ते जिद्दन जमदा उद्दन दाई कहिंदी है ना भरिया आया इहनूं साफ कीतन इशनान नहीं कराया जांदा। हजूर कहिंदे ने तूं पानी तों नफरत कर रिहा है इशनान दा खंडन कर रहा है। कहिण लगे इत्थे वेख जिस मुल्क च तू रहिंदा इत्थे जमदे बच्चे नूं वी साफ करके नवांदे आ, ते जिद्दन साड़ना हुंदा उद्दन मरन तों मरे होए नूं फूकण तों पहलां नवांदे आ। फिर मोया जीवंदियां गत होवे जां सिर पाइया पाणी। मैं इस करके बेनती कीती इक पख नहीं गुरबाणी नूं निठ के पढ़ीए फिर सतगुरु दे अर्थ अपने आप कर दिया। इत्थे हजूर उन्हां लोकां नूं समझा रहे आ जिहड़े बाहर मुखी इशनान ते जोर दिंदे आ पर अंदर मलीन है। उन्हूं सतगुरु कहिंदे आ बचन बाणी च करदे आ कि जल के मज्जन जेगा तो वह सारे कहिंदे, पर जिहड़ा बंदगी करन वाला है कर इशनान। हुण इत्थे थोड़ा अर्थ करांगे सोचा सोचना हो भाई मुश्किल है साडी कर इशनान। पर उत्थे फिर याद रखियो उठ इशनान करे करे करो प्रभाते सोए हर आराधे आराधे नाल है। इत्थे कर इशनान सिमर प्रभ अपना मन तन भय अरोगा तन क्या नाल मन क्या, क्योंकि जदों शरीर इशनान करेगा सच्ची मुची सुस्ती लथेगी मैल उतरेगी तन चुस्त हो जाएगा, ते जदों नाल नाल तू बंदगी करेगा मन की मैल भी लै जाएगी। हुण इस नूं अर्थ नूं आपां नहीं कर सकते। हुण चलो एक होर बचन उहदे सब नूं चेते वे गुर सतगुर का जो सिख अखाए सो भलके उठ हर नाम त्या। पहला गल कही भी उठ दिया सार ते इह सच जे इशनान बाद जी गया उत्थे उह वी आ। मैं कहना सतगुरु तुसीं सदियां पहलां कह गए चंगा कीता काम अज भी सच कह, क्योंकि उठ दिया सार पहलां बंदा फोन वेंदा रात दे मैसेज किन्ने कु आए तकरीबन ज्यादा गिनती। इस तरह गुरु साहब कहिंदे ने जे फौन ही वेखना ही ना उस विच शब्द भी होना, सवेरे उठदिआं पहला बाणी पढ़ पहला शब्द नाम, क्योंकि रात नूं मन टिकिआ। कदी कदी हुंदा है कि जदों कोई भैड़ा सुपना आ जाए बॉडी दी एनर्जी खारज करन वाला आ जाए बंदा नहीं टिकिआ हुंदा, उंज जदों पूर्ण तौर ते नींद मुकम्मल कर रहिंदा है। श्रीमान भाई वीर सिंह कहिंदे सन हर बंदगी करने वाला घट्टो घट 7 घंटे नींद जरूर पूरी करे ते सैर जरूर करे। वो कहिंदे ने क्योंकि जे घोड़ी घोड़ी नूं दाणे पट्ठी ना पाए ते सफर कित्थे करना है जी। जे घोड़ी है असीं की नहीं भजाणी भजाणी है दाणा नहीं पाना, इह च साडी बड़ी शोभा होवेगी। जे कुछ नहीं खांदी कुछ नहीं खांदी राह जांदिआं मरूगी। इहनूं महाराज कहिंदे उद्यम करिंदिआं जीओ तूं कमाम दिया सुख पुंच ध्याए दिया तू प्रभु मिल नानक उतरी चिंत। पर किवें ध्याएगा हजूर कहिंदे ने कि इस देही नूं पाल के पाल, क्योंकि इहदी संभाल करनी सिमरन लई। उत्थे सतगुरु के फिर इशनान दा मंडन। मैं इह नहीं तुसीं कहोगे भी गल तां खंडन दी चल रही है, मैं हथ जोड़ के तां कह रहा भी गुरमत अनुसार अमृत वेले दा इशनान ते बंदगी नूं स्वीकार किया गया है गुरबाणी ने। पर यह वो है जिहड़ा अंदर तो सच्यार दी गल नहीं कर रहा, मन वल ध्यान ही नहीं दे रहा, सिर्फ बाहर देख है कि मैं इशनान कर रहा हूं। इहनू सतगुरु गुरु तेग बहादुर साहब दे शब्दां सौखा है क्यों खंडन किया, क्योंकि तीर्थ बरत अर दान कर कम चंगे ने, क्योंकि बाणी ने कहा पुन कर्म ने माड़े नहीं, ते तां ही सतगुरु ने सोठ राग विच इहनू पुन कर्मां च भी लिया। मन की माहे रही ना हर भजे ना तीर्थ सेवे चोटी काल गई। तीर्थ सेवे क्या इत्थे हजूर कह रहे ने तीर्थ बरत अरदान कर मन में धरै गुमान नानक नेफल जात ते ज्यों कुंचर इशनान। सतगुरु इत्थे क्या उद्यम करे भलके प्रभाती इशनान करे अमृत सरनावे। इत्थे देखो मैं जिन्ने क प्रमाण दिते सिर्फ इस करके भी सोचै सोच ना हो वई, सिर्फ बाहर दी सुचमता बाहर दा तीर्थ इशनान टुब्बी लाली नाल निंदिया टुब्बी लाली नाल चुगली। हजूर कहिंदे नहीं नहीं इस तरह नहीं सुचम सच्यार किवें होवेगा। सोचै सोच ना हो वई बाहर दे इशनान नाल तेरा अंदर मन सुचा नहीं होना। जे सोची लख वार
एक बार नहीं लखा वारी टुबियां मार ले, सच्ची पवित्र अंदर सुचा नहीं होना। गुरु अमरदास पवित्र हिरदा है, कोई फुरना नहीं। 6 महीने काम करना, 6 महीने तीर्थां ते जाना। जिस दिन उदासी साधु मिले उन्होंने कह दिता भी अज तक गुरु वाला नहीं गंगा दे गीत गा दे गाउंदे। 12 साल की साधना जदों गुरु पद ते असीन हो गए फिर दोबारा फिर तीर्थां ते गए। कदी मौका मिलिया आपां उस तुखारी राग दा शब्द मारे दा सफरनामा कह लो तुसी। तीर्थ उद्दम सतगुर किया सब लोक उदरन अर्था। दोबारा कुल क्षेत्र सतगुरु गए, भेवे मारे दा स्थान गए, हर द्वार गए गुरु अमरदास। पर यह पहलियां 19 साल दियां यादगार एक भी नहीं। गुरु पद ते असीन होने तो बाद गए जिथे जिथे चरण पे उत्थे उत्थे ही गुरुद्वारा गए। उत्थे फिर सतगुरु गुरु रामदास कहिंदे आ गुरु अमरदास तीर्थ दा उधार करन लई तीर्थ ते गए। तीर्थ उद्दम सतगुर किया सब लोक उदरन अर्था। हजूर बचन कर रहा सोचै सोच ना हो बई, जे सोची लख वार लखा वारी बारू ना लै। थोड़े अर्थे जे असीं कर जाइए चुप है अगे कल नूं फिर विस्तार ना चाहे, क्योंकि 4 दिन लगी लड़ी चली जाएगी ते अपने आप। चुप है मूंह दी चुप, चुप ना हो भी मन दी चुप। हुण जे कही जे चुप होण नाल मूंह चुप नहीं हुंदा ते अर्थ थोड़ा बन गए। चुप है अखरी अर्थां करेंगे, चुप होण नाल चुप नहीं होना। पर जदों इहदी व्याख्या करांगे तां मतलब मूंह चुप कर जाएगा, मनवा चुप नहीं होया। चुप है चुप, चुप है चुप ना हो वई जे लाए रहा लिव तार। ऐ जिवें तेल दी धार पैंदी है ना, इस तरह लिव ला के, क्योंकि पाप करन लई भी लिव लानी पैंदी है। एकाग्रता तो बिना तां पाप भी नहीं हुंदा। कला नाम नहीं एकाग्रता। बगला वो ध्यान लांदा है, पर पुस्तंग सद्या बादंग सिल पूजस बगुल, भगती समाधि भगत जांदा है। इत्थे गुरु ग्रंथ साहिब कहिंदा है बगला भी समाधि जांदा है, क्योंकि बगला भी एकाग्रता तो बिना मच्छी नहीं पकड़ सकता। कल नूं असीं वेखांगे इहनूं अगे। चुप है चुप ना हो भी बाहर दी खामोशी नाल मन नहीं खामोश होना। बाहर मन बोली जाएगा, बहुत बोलदा है, थकदा भी कोई नहीं। चुप है चुप ना हो वई जे लाए रहा लिव तार भुखिया। इहदा अर्थ दास करेगा चंद्रायन वर्त रखने, क्योंकि भुखे रहना वासना संयुक्त वर्त रखने, कि मैं आ वर्त रख लिया इहदे बदले मैनू आ पदार्थ मिलेगा। हजूर कहिंदे ने ओ वर्त रखी जा तू भुखा रह, ते सारी जिंदगी वर्त रख, ते सारी दुनिया दा भार सारे पदार्थ तेरे कोल हो जान। तू उस तो बाद भी कहना इन्हां पुरियां तो अगे भी कोई प्लैनेट है जिते सोना पिया। महाराज कहिंदे नहीं, शरीर भुखा है पर मन दी पई। याद रखियो सोच दा अर्थ कीता मन दी सुचमता। पहला सोचे दा अर्थ तन दी सुचमता, पहला चुप दा अर्थ तन दी चुप, दूजे चुप दा अर्थ मन दी चुप। पहला भुखिया दा अर्थ तन दा वर्त, अगे मन दी भुख। भुखिया भुख ना उतरी जे बन्ना पुरियां भार, जे सारियां पुरियां दा भार बन लै। उंज वैसे गुरमुख ने अर्थे भी कीते, मैं क्योंकि आपां दुबदा नहीं खड़ी करनी, अर्थां बहुत डूंगे डूंगे कीते। डॉक्टर तारन सिंह कहिंदा पुरियां बन्ना पुरियां पार दा अर्थ इंद्रियां दा सारा भार तू बन लवे, सारे स्वाद चख लै। पर उंज वैसे ज्यादातर अर्थ ही ने कि बाहर मुखी भुख नाल सब कुछ इकट्ठा करके मन नहीं कदी रजदा हुंदा। भुखिया भुख ना उतरी जे बन्ना पुरियां पार, साहस सियाणपां, साहस दा अर्थ हजारां, सियाणपां दा अर्थ चौधराइयां, फिर अगे लख हो है लख होण, हजारां ते लखां चतुराइयां होण। ते बाबा जी कहिंदे ने इत्थे जिन्नी मर्जी चलाकी खेडी जा अगे कोई नहीं उजाणी, चलाकियां नाल थोड़ा अंदर टिक जाणा। साइंस सियाणपां लख होए तां इक ना चलै नाल, जे ये चुप नाल चुप नहीं, सोच नाल सोच नहीं, भुखियां नाल मन दी भुख नहीं, चतुराइयां नाल अंदर नहीं टिकदा, फिर बाबा जी कहिंदे किव सचियारा होई है, किव कूड़ा टुटै पाल। नाल कहिंदे बस एक काम कर हुक्म रजाई चलना। कल नूं असीं देखांगे हुक्म रजा। वैसे लफ्ज असली असली है फारसी विच रिजा। गुरु गोबिंद सिंह जी ने यह लफ्ज
रिजावर ते कमाल करामात कायम करीम रिजा बख्श राजिक रिहाकुन रहीम। पले थे सी ओ भी पढ़े रजा तो ही रजाई बनिया है। ए रजा वाले एक साडा पंजाबी वाली रजाई है जिहड़ी आपां तन ते ओढ़ने आ जी। हुण इह सतगुरु कहिंदे ने हुकम रजाई चलना चल पो। जे तू लत्तां पसार के कह मैं नहीं चलना, तू अड्डी चोटी का जोर ला लै जिहड़ा हुक्म तेरे मत्थे ते लिख दिता है, याद रखी रोएगा तलना फिर भी पैणा। नानक लिखिया नाल ना जिहड़ा लिख के आया ते रजा का अर्थ प्रेम ही है, खुशी है। तू हुक्म नू खुशी नाल स्वीकार कर लै जो रब ने तेरे भागां च लिखिया है।